नमस्कार दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है मैकबेरी एक्सटी सिरप। बात करें मैकबेरी एक्सटी सिरप की तो दोस्तों ये एक एक्सपेक्टोरेंट दवा होती है। एक्सपेक्टोरेंट ऐसी दवा होती हैं जो बलगम को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ती हैं। तो मैकबेरी एक्सटी सिरप का जो यूज होता है वह बलगम वाली खांसी में किया जाता है। यानी अगर किसी व्यक्ति के गले में बलगम जाम हो गया और वह बलगम साफ नहीं हो रहा हो तो मैकबेरी एक्सटी सिरप लेने के बाद बलगम आसानी से साफ हो जाता है। इसके अंदर टर्बुटालिन, एम्ब्रोक्सल, मेंथॉल और क्वानफेनेसिन ये इसके अंदर साल्ट होते हैं जिनका काम होता है बलगम को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर बाहर फेंक देना। ये मैक्लियोड्स फार्मा द्वारा बनाई जाती है और इसकी जो प्राइस रहती है वो रहती है 119 रुपये। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।